फूलों की सजावट एक कला है जो भावनाओं को बयां करने का एक अनोखा तरीका है। जब मैं गुलाब की पंखुड़ियों को छूता हूँ, मुझे प्रेम की गहराई का एहसास होता है। लिली की पवित्रता मुझे नए आरंभ की प्रेरणा देती है और गेंदा, जो स्मरण का प्रतीक है, मुझे उन यादों की याद दिलाता है जो कभी नहीं भुलाई जा सकती। फूलों का हर रंग, हर खुशबू एक कहानी कहता है। जब मैं किसी को गुलदस्ता भेंट करता हूँ, तो यह सिर्फ फूल नहीं होते, बल्कि मेरी भावनाओं का एक गहरा संदेश होते हैं। एक सुंदर सजावट जो शब्दों से कहीं अधिक प्रभावी होती है। अगली बार जब आप किसी को अपनी भावनाएं व्यक्त करना चाहें, तो फूलों की इस अद्भुत भाषा का सहारा लें।